अस्सलाम वालेकुम गाइस। जब भी आप अपनी बाइक की जो चेन होती है ना, उसको किसी वजह से आप खुलवाते हैं और उसके बाद उसको जो है वो बंद करते हैं, तो आपकी बाइक में एक मसला आता है कि आपकी बाइक की जो चेन होती है ना, वो वहाँ पर चलते वक्त में टिक टिक की जो है वो नॉइस वहाँ पर वो पैदा करती है। और उसके बाद क्या होता है कि आपकी बाइक में अक्सर ये भी मसला आता है कि चैन आपको जो है वो ऊपर नीचे होकर चलती है। पुरानी चैन आपने जिस आपने एंगल से उतारी होती है ना, उसी एंगल से आपने इसको दोबारा जो है इंस्टॉल करना होता है। तो जब भी आप अपनी बाइक की जो पुरानी चैन होती है, जब भी आप उसको जो है वो उतारते हैं ना, तो आप उसके ऊपर निशान लगाया करें। मैं आपको बताता हूँ कैसे आपने निशान लगाना है। उसके बाद आप उसको उतारा करें, फिर आप लगाया करें। उससे ये होगा कि ना ही आपकी जो चैन की साइड है वो आपकी चेंज होगी, लेफ्ट राइट होगी, ना ही उसकी साइड जो है वो अप डाउन होगी। ठीक है ना, यानी कि ऐसा नहीं कि आपने जी ये वाली साइड उधर कर दी और उसके बाद यहाँ पे आपने चैन उल्टी लगा दी। नई में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, पुरानी में क्या होता है उसी हिसाब से घिसती है। तो आपने इसको एक ही एंगल में उतारना होता है, उसी एंगल में आपने इसको लगाना होता है। कैसे आपने उतारना होता है वो मैं आपको बताया था। आपने निशान लगाने होते हैं। तो फ्रेंड्स, चैन खोलने के लिए सबसे पहले तो अपने बाइक का जो चैन लॉक होता है ना वो उतारना होता है, तो सबको पता है। तो यार प्लास आप इस तरीके से उतार देना होता है। फ्रेंड्स, आप देखिए लॉक हमने उतार लिया। अब चैन को उतारने से पहले आपने पहले ये चैन को इस तरीके से लेकर आना है। अब इसको आपने पूरा उतरने नहीं देना। अब ये यहाँ पर आपने रोक लेना है इसको। यहाँ पर आपने निशान लगाना है एक इस साइड पर, या आप किसी चीज से ना तराश भी सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से ना, ये मैंने निशान लगा दिया, एक इस साइड पर और एक ऊपर वाली साइड पर। अब इससे क्या है कि हमें पता लगेगा ये साइड भी हमने यहां पर रखनी है और ये साइड इस तरीके से रखनी है। अब आप चैन को उतार लें इस तरीके से, और आपने जो बाइक का काम करना है वो आप सारा काम कर ले। चाहे टायर उतार के चिमटे का बुश चेंज करना है, जो करना है आप करें। उसके बाद आपने दबा लगानी, तो आपने इसी एंगल पर लगानी है। आपने कहना है कि जी अच्छा ये साइड ऊपर थी और ये निशान वाली साइड इधर थी ना। आपने इसको ऐसे लगाना है कि ये देखिए कि आपने इसको ये ऐसे आपने घुमा दिया। ठीक है, ऐसे नहीं लगाना आपने। ठीक है, क्योंकि अब ये बोल साइड नीचे चलेगी। ठीक है ना, और ना ही आपने ऐसा करना है कि आप ये जो चेन है ना, ये देखिए आप ये वाली साइड जो इसकी है ना, दूसरी साइड यहां निशान लगाया ना हमने, तो ये वाली साइड आप यहां से लगा दें। ये अगर मैं इसको दूसरी साइड से लगा देता हूं, ठीक है, तो अब चैन देखिए आ रही है। ये देखिए आप दूसरी साइड से ले आया। तो अब यहां पर क्या है कि ये निशान तो ऊपर आ गया, ये हमें लगाया था। ठीक है ना, ये फिर भी ऊपर आ गया। ये वाला किधर गया? ये वाला उस साइड पर हो गया। ठीक है, तो इसीलिए अब हमें चैन दूसरी साइड यहां पर ले आया। तो आपने क्या करना है, ये वाला साइड तो ऊपर आ गया ना, आपने ऐसा करना है। बताया अब हम दोबारा उतारते हैं। ये देखिए ये उतारता हूं, देखिए इसकी ये इस साइड पर निशान है। ठीक है ना, तो ये इस तरह भी नहीं लगाने आपने। ठीक है ना, आपने करना ऐसा ही है कि चैन सारी उतारनी है आपने, और उसी तरह से आप लगानी है जहां से हमने निशान लगाया था, उसी एंगल पे। ये देखिए सारा काम करने के बाद आपने उसी एंगल पे लगाई है। अब जाकर ये देखिए ये वाला निशान इधर आ गया, ये निशान ऊपर। तो इसी एंगल पे तारी थी, इसी एंगल पे लगानी है। ना ही ऐसा करना है कि ये साइड उधर चले जाए, और ना ही ऐसा करना है कि ये इसको हम उठाकर बिल्कुल, हम ना ही ऐसा करें कि बिल्कुल ऐसे जाकर हमने इसको इस एंगल पे लगा दिया। ऐसा भी नहीं करना कि आपने इसको घुमाकर आपने इसको ऐसा लगा दिया। नहीं नहीं नहीं, आपने इसको लगाना इसी एंगल पर है। ये देखिए इस तरह से। ठीक है, ये निशान यहां पर आ गया, थोड़ा मिट भी गया, और ये निशान ऊपर। इस तरीके से आप लगाएंगे। उसकी रीजन क्या है मैं बताता हूं। देखिए फ्रेंड, नया जब आप नहीं लेते हैं चैन, नया सेट आपने नया ग्रास सेट नया डाला, गरारियां भी नहीं डाली, चैन भी आपने नहीं डाली, तो फिर उसमें आप चाहे इसको ऐसे लगाएं, ठीक है, ऐसे लगाएं, उल्टी कर लगाएं, जैसे मर्जी लगाएं, तो वो होती है नई गरारी होती है, नई चैन होती है। लेकिन जब आपकी बाइक चलती है ना, कभी कभार आपकी जो अलाइनमेंट है वो थोड़ी सी आउट होकर चलती है, तो बाज का इस साइड से गरारी की ये और ये साइड है, ये आपकी ज्यादा घिस जाती है। ठीक है, बाज का ये साइड आपकी ज्यादा घिसी होती है, तो चैन उस हिसाब से बिल्कुल बेहतर अपने जगह बैठा के चल रही होती है। ठीक, आप चूंकि एक साइड से घिसी होती है, तो चैन भी उसी हिसाब से वहां से घिसी होती है, तो वो जो है वो बराबर तरीके से चलते रहते हैं, एक जगह पर चैन बैठी होती है। ठीक है, पुरानी चैन जब आप उसको उतारते हैं ना चैन को, तो आप करते हैं साइड चेंज करते हैं, या आप उसकी उल्टी साइड कर लेते हैं, या फिर आप उसकी लेफ्ट साइड राइट पे, राइट साइड लेफ्ट पे। तो आपने दो निशान लगाकर फिर आपने उतारनी है, और आपने फिर उसी निशान से आपने जो है वो अपने वैसे बिठानी है। जैसे हमने यहाँ पर निशान लगाया था, यहाँ पर लगाया। अब हम इसको
इसको ऐसे लगा देंगे, ठीक है ना, ना हम इसको उल्टी करके लगाएंगे, ना हम इसकी दूसरी साइड से शुरू करेंगे। हमें ये देखना कि यहाँ से हमने लगाई है इसी तरह से ये वाला निशान भी यहाँ पर है, ये ऊपर है, फिर इस हिसाब से हम उसको चैन को हम दोबारा यहाँ पर इसके साथ इंस्टॉल करेंगे, ठीक है ना। तो फिर आपकी यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये होता है पुराने गैराज सेट के हिसाब से, क्योंकि चैन हर हिसाब से हर बाइक की अपनी अलाइनमेंट थोड़ी सी होती है, यानी कि थोड़ी बहुत डिफरेंट हो जाती है ना, तो उस हिसाब से चाल रही होती है। तो बात का अगर आपकी अलाइनमेंट थोड़ी सी आपका टायर थोड़ा टेढ़ा जा रहा है ना, तो आपकी इस साइड से जो है वो यहाँ से इस साइड से गाड़ी आ सकेगी, इस साइड से काम की सकेगी, तो चैन आपके पहले उससे पे चलेगी तो आवाज नहीं करेगी। अब जब आपने चैन चेंज कर दी तो फिर वहां पर क्या हुआ कि ये पुरानी चैन आपने जो है वो उसी साइड चेंज कर दी, तो फिर क्या होता है कि एक साइड पे खला यहाँ से जो है वो ये गाड़ी घिसी होती है, तो आपकी चैन पहले तो इस हिसाब से आप साइड चेंज कर दिया तो उस साइड से चैन घिसी नहीं होती और ये चीज घिसी होती है, और इस साइड से चैन घिसी होती है, ये चीज घिसी नहीं होती, तो यहाँ से फिर वो चीज आपस में आगे बैठती नहीं है। तो 100 बातों की एक बात, आपने जिस एंगल से आपने उतारी होती है उसी एंगल से आपने दबा लगानी है, फिर आपकी आवाज नहीं आएगी, ठीक है ना। ये बहुत सारे मैकेनिक्स को भी नहीं पता होता, वो बाइक का कोई भी काम करने के लिए चैन को उतारते हैं, उसके बाद चैन साफ को दबा लगा देते हैं, ना देखते कि उसकी सीधी साइड कौन सी है ना उल्टी साइड, क्योंकि नई गाड़ी साइड में तो आपने नहीं देखनी होती ना, उसमें तो बिल्कुल नई गाड़ियां होती है और नया ही सेट होता है, ठीक है। लेकिन पुराने में आपने देखना होता है, ठीक है, क्योंकि वो उस हिसाब से चैन जो है वो उसी बाइक की गाड़ी के हिसाब से बैठी होती है, तो आपने उसी एंगल उसको लगाना होता है, ठीक है, ना कि आपने इसको उल्टा लगा देना था, अदरवाइज आपकी कभी आवाज जाएगी नहीं और चैन अप डाउन का भी मसला आ सकता है। तो आप जो है वो पुरानी बाइक के जो है जब भी आप उतारने होते हैं तो आप इसको यहाँ पर इस तरीके से उसी एंगल आप इसको लगाएं, ठीक है ना। तो बस मैं ये था आज की वीडियो। बाकी चैन को लगाना मैंने बहुत सारी वीडियो बताया हुआ है, बस मैंने कोई साइड का बताना था कि साइड का यहाँ पर दो तरह से फर्क आता है, आपने लगानी भी उसी साइड से होती है, वही कोना लगाना, ये नहीं दूसरी साइड से आपने शुरू कर दी नहीं, और फिर आपने निशान लगाकर आपने उसी हिसाब से आपने लगाना जैसे मैंने बताया है। मेरा नाम है ये वजीज, थैंक्स एंड अल्लाह हाफिज़।